हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको होम थिएटर को रिपेयर करके दिखाएंगे। तो यहाँ पे जो दोस्तों मेरे पास होम थिएटर आया है, इसमें साउंड प्रॉब्लम है। और इस होम थिएटर का मॉडल नंबर आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे यूनिवर्सल HT123 इस होम थिएटर का नेम और मॉडल नंबर है। और दोस्तों इसमें जो प्रॉब्लम है, साउंड प्रॉब्लम है। और साउंड प्रॉब्लम में दोस्तों सिर्फ इसका जो सैटेलाइट स्पीकर होता है उसमें प्रॉब्लम है, और सब ऊपर पे अच्छा ये बेस बना रहा है। तो चलिए इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको पहले दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे ये अभी होम थिएटर ऑन है। तो चलिए यहाँ पे सॉन्ग प्ले करते हैं और फिर मैं आपको प्रॉब्लम को दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमारा सॉन्ग प्ले हो चुका है और देख सकते हैं। ये हमारा फुल साउंड है और फुल साउंड में ऐसा ही साउंड आता है, फटाफटा देख सकते हैं। बाकी इसका जो सब वूफर है दोस्तों बहुत अच्छा से काम कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये 2.1 होम थिएटर है। तो इसके दोनों चैनल पे सेम यही प्रॉब्लम है, देख सकते हैं। तो दोनों चैनल पे इसका सेम प्रॉब्लम है। तो चलिए इसको किस प्रकार से सॉल्व करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस होम थिएटर को हम यहाँ पे ऑफ कर देंगे और इस होम थिएटर को हम यहाँ पे खोल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बैक साइड को खोलने के बाद हमें यहाँ पे जो आईसी है, तीनों आईसी जो कि 20-30 लगा होता है, और यहाँ पे तीनों आईसी बिल्कुल सही लग रहा है, जो कि यहाँ पे मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये बिल्कुल सही कंडीशन में है। इससे पता नहीं चल रहा है कि ये हमारा आईसी ख़राब है, लेकिन हमारा जो साउंड आउटपुट यहाँ पे हो रहा है बिल्कुल ख़राब हो रहा है, बिल्कुल फटा फटा आ रहा है, क्लियर नहीं आ रहा है। ऐसे प्रॉब्लम दोस्तों ये होता है कि आईसी का फॉल्ट होता है, और ये 95% चांस होता है कि आईसी का ही फॉल्ट होता है ज़्यादातर इसमें। तो आप बोलोगे कि यहाँ पे जो हमारा आईसी है बिल्कुल सही है, लेकिन हमारा ये काम क्यों नहीं कर रहा है। तो कई बार क्या होता है दोस्तों कि इंटरनल पार्ट ख़राब हो जाता है, लेकिन जो बाहरी हिस्सा है वो बिल्कुल सही रहता है। और कोई कोई आईसी दोस्तों बिल्कुल फट जाता है, लेकिन किसी किसी आईसी में इंटरनल प्रॉब्लम देखने को मिलता है। वही प्रॉब्लम अब इस दोनों आईसी में देखने को मिल रहा है, जो कि बाहर से बिल्कुल सही है लेकिन अंदर से इसमें प्रॉब्लम है। इसी वजह से इसमें जो आउटपुट मिल रहा है दोस्तों हमें ख़राब मिल रहा है, लेकिन सब वूफर से जो हमारा आउटपुट आ रहा है दोस्तों बिल्कुल अच्छा आ रहा है। मतलब ये दोनों आईसी ख़राब है। तो आप इसको क्या करेंगे दोस्तों कि सिंपली इसको चेंज कर देंगे। और दोस्तों आप बोलोगे कि इसमें पता कैसे चलेगा कि लेफ़्ट और राइट का जो हमारा आईसी कौन सा है और सब वूफर का कौन सा है। तो आप देखोगे कि यहाँ पे एक वायर है जो कि ये सब वूफर में जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सब वूफर में जाता है, यहाँ वाला ये वाला वायर, ठीक है। ये वाला वायर जो हमारा सब वूफर में जाता है। तो ये देखोगे यहाँ पे ये दोनों प्रिंट हमारा यहाँ पे बना होता है, ठीक है। तो एक तो ग्राउंड से है, और ये वाला प्रिंट जो दोस्तों यहाँ पे पास में आता है, एक जंपर लगा हुआ है इसमें, क्योंकि बीच में प्रिंट है तो यहाँ पे जंपर लगाता है। और ये वाला मतलब यहाँ पे प्रिंट इस 4 नंबर पिन में जाता है। तो ये वाला आईसी हमारा सब वूफर के लिए जाता है, बाकी ये हमारा लेफ्ट राइट हमारा स्पीकर के लिए जाता है। तो दोस्तों चलिए हम यहाँ पे इस आईसी को निकाल लेते हैं और दूसरा वाला आईसी हम इसमें लगा देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आईसी को सोल्ड कर दिया है, और उसके बाद हम यहाँ पे इस आईसी के बीच में ब्रश से साफ़ कर देंगे, ताकि कोई पिन हमारा आपस में शॉर्ट ना हो। तो चलिए यहाँ पे मैंने इसको लगा दिया है, और अब हम इसको बॉडी पे यहाँ पे टाइट कर देते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे आईसी को चेंज कर दिया है, और बिल्कुल ये कंप्लीट हो चुका है आईसी बदल कर। तो चलिए अब हम इसको चेक करते हैं
कि ये हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो चलिए अब हम इसमें सप्लाई देते हैं, यहाँ से ऑन करते हैं और ये मेरा होम थिएटर ऑन हो चुका है। इसमें सॉन्ग भी प्ले हो चुका है, जो कि सब ऊपर हमारा सॉन्ग प्ले है। और चलिए हम यहाँ पे सॉन्ग को चेक करते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, अब जो हमारा साउंड है अब हमारा साउंड बिल्कुल सही आ रहा है दोनों चैनल में। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पे ये स्पीकर हमारा बहुत अच्छा से काम कर रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने घर पे होम थिएटर को रिपेयर कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे 95% जो हमारा प्रॉब्लम होता है दोस्तों वो आईसी का ही होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया था। और ये हमारा होम थिएटर बहुत अच्छा से काम कर रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने होम थिएटर को घर पे रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।